जय महाकाल। आप देख सकते हो रेलवे स्टेशन में क्या हाल हुआ पड़ा है। ये देखो नेक्स्ट दीदी भी अंदर सब अंदर। ओ यार ये बढ़िया अच्छा है। देखो ये जो खिड़की से जा रहे हैं वो अंदर चले गए हैं और जो गेट थे वो सारे ब्लॉक हुए पड़े हैं। अभी तो चालू